हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज मैं आपको ये ब्लूटूथ स्पीकर के बारे में बताऊंगा कि जो चार्ज नहीं हो रहा है, ये जैसे इसकी चार्जिंग कोड अपने लगा रखी है, जिसे आप देख सकते हैं। मैंने चार्जर लगा रखा है। इस चार्जर को जब मैं इससे कनेक्ट करूंगा तो ये चार्जिंग नहीं लेता है। इधर इसकी एक लाइट आती है ब्लू कलर की, वो लाइट नहीं आ रही है। तो मैं बताऊंगा कि इसके लिए फिर अपन इसका क्या ट्रीटमेंट कर सकते हैं, क्या इसमें ठीक कर सकते हैं या कुछ चेंज कर सकते हैं ताकि ये ब्लूटूथ वापस काम करने लग जाए। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अपन हम इसको खोलना स्टार्ट करते हैं। ये अपन ने इसको खोल लिया है। जैसे ये इसकी प्लेट है, ये रहा चार्जिंग सॉकेट। इसको निकालते हैं। वैसे मैंने इसको पहले भी रिपेयर किया था। और ये जो इसके ये सॉकेट होता है, इसके अंदर जो लास्ट वाला पॉइंट होता है, ये तो होता है माइनस का, और इधर जो फर्स्ट नंबर का पॉइंट होता है वो प्लस का होता है। देखिए पहले भी मैंने इसको रिपेयर करने की कोशिश की थी, पर ये ढंग से नहीं हो पाया। अब अपन इसका थोड़ा सा अलग कुछ जुगाड़ करेंगे ताकि अब इसमें दिक्कत ना आए। तब अपन इसके एक पॉइंट ये माइनस का है और ये जो सर्किट में आगे जा रहा है ये प्लस का पॉइंट है। इसको लेके अपन दूसरा चार्जिंग का पोर्ट बना देंगे। इसके लिए क्या है, मैं मार्केट से परचेस करके लाया हूँ। ये 12 वोल्ट का जो डीसी जैक आता है, इस टाइप का आता है। ये मैं लेके आया, 10 रुपए का आता है ये। अपन इसको लगाएंगे इसके अंदर और यहाँ से कनेक्शन दे देंगे ताकि फ्यूचर में कोई दिक्कत ना आए। इसके बारे में बता दूं आपको कि इसमें 2 पिन होती है। ये जो बाहर वाली जो चौड़ी पिन दिख रही है आपको, ये माइनस की होती है, और जो ये सेंटर पिन होती है प्लस की होती है। इन दोनों की कंटिन्यूटी जिस पिन से आ रही है, अपन उन पिन में कनेक्शन दे देंगे। देखिए इसके साइज के हिसाब से मैंने इसके यहाँ पे एक छेकला बना लिया है, जिसमें ये अच्छी तरह सेट हो रहा है, टाइट बिल्कुल। ठीक है दोस्तों, अब अपन इसकी कंटिन्यूटी के अकॉर्डिंग इन पिन्स को चेक करेंगे कौन सा प्लस है कौन सा माइनस है। ये वाली होनी चाहिए वैसे। देख पाए दोस्तों, तो मतलब ये वाली पिन तो प्लस की हो गई। अब जो बाहर वाली चौड़ी पिन है वो शायद ये होनी चाहिए, उसको देख लेते हैं। दोस्तों ये पिन माइनस की है और ये पिन प्लस की है। पहले को थोड़ा सेट कर देते हैं। कि ये पुराने चार्जर पड़ा था जिसका ये जैक है, इस जैक को इसमें लगा के देखते हैं कि चार्जिंग आ रही है या नहीं आ रही है। देखिए दोस्तों, चार्जिंग आ चुकी है। देखिए अपन इसको पैक कर दिया है। अब इसको ऊपर कवर भी लगा देंगे अपन। देखिए दोस्तों, इसकी चार्जिंग की लाइट आने लग गई। इसको ऑन भी करके देखते हैं। Welcome to Bajuwang Music World. The Bluetooth is ready to connect. देखा दोस्तों आपने कि ये जो अपने सॉकेट है ये नॉर्मली खराब जल्दी हो जाते हैं। तो अपन ने क्या किया, फिर केवल इसमें सिंपली ये DC 12 वोल्ट का जो पावर सॉकेट आता है ये मैंने लगा दिया। इसका कनेक्शन मैंने इस सॉकेट के बैक साइड से जोड़ दिया है। ठीक है, तो अब ये अपना कभी भी खराब नहीं होगा, ना ही कभी इसके चार्जिंग में दिक्कत आएगी। अगर आपको ये वीडियो या आइडिया अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें। मैं आगे आपके लिए ऐसे ही वीडियोस लाता रहूंगा।